दोस्तों, हमारी पृथ्वी कई सारे अजीबोगरीब और रहस्यमय पक्षियों से भरी हुई है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ऐसे ही एक रहस्यमय पक्षी के बारे में बताने वाला हूं, जो दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है, जिसका अंडा लगभग 20 से 24 मुर्गी के अंडों के बराबर होता है। दोस्तों, इस पक्षी का नाम क्या है और ये किस देश में पाया जाता है, जानने से पहले अगर आप इस तिरंगे को प्यार करते हैं तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों, इस पक्षी का नाम शुतुरमुर्ग है, जो अफ्रीका में पाया जाता है। शुतुरमुर्ग पक्षी तो है, लेकिन ये उड़ नहीं सकता। शुतुरमुर्ग की आंखें उसके दिमाग से ज्यादा बड़ी होती है। शुतुरमुर्ग के पैरों में केवल 2 ही उंगलियां होती है।